हेलो फ्रेंड्स, मैं कैरोप्रैक्टर डॉक्टर प्रीति गुप्ता। सर मेरे पास, सर कहाँ से आए हैं? पटना से ही, नवादा में हम जॉब ये करते हैं। पटना नवादा से हैं। सर को सर्वाइकल लंबर का प्रॉब्लम है। सर और कहीं प्रॉब्लम है आपको? नहीं, बस वही यहाँ से लेकर कमर तक। कमर तक। हाँ, कब से है ये प्रॉब्लम? काफी पुराना है। अप्रोक्स सर 2 साल 3 साल? 20-25 साल। बहुत ज्यादा है। सर मैं आपसे बस यही पूछना चाहती हूँ कि आपको यहाँ, आप कैसे यहाँ तक कैसे आए सर? संजू सोलंकी सर हैं जो हमारे अच्छे मित्र हैं, और वो हम मुझे बताए, तो मैं यहाँ पे उनके साथ में ही, इसलिए मैं उनके साथ में यहाँ आया। ओके सर, बॉडी को लूज रखिएगा सर, ठीक है? टेक ए डीप ब्रीथ, ब्रीथ आउट, बॉडी लूज लूज। ओके सर, रिलैक्स। वंस मोर, टेक ए डीप ब्रीथ, आउट, लूज। बस बॉडी को लूज रखिएगा। थोड़ा सा तो इनका भी है, देख रहे हैं, ये वाला छोटा है, ये वाला पैर बड़ा है। आपका ज्यादा था लेकिन सर। मेरा तो रियल में भी हाथ बड़ा छोटा है। थोड़ा ऊपर चलिए सर। मेजरमेंट करता है तो बोलता है सर आपका लेफ्ट, देखिए अभी दोनों इक्वल हो चुका है आपका। कितना बड़ा है रियल। मेरे इतने सारे फॉलोवर फैन हैं।